हेलो दोस्तों, टेक गैजेट में आपका स्वागत है। और मैं आपके लिए हमेशा की तरह नए गैजेट्स के बारे में जानकारी लेके आता हूँ। और आज हम करेंगे लॉजिटेक के K580 की अनबॉक्सिंग। अब हम कीबोर्ड को निकालते हैं और देखते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है और दिखने में ये कैसा लगता है। और देखिए, ये वाइट और बकरी का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा लग रहा है। लॉजिटेक ने बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन बना कर दिया इसका। और ये स्लिम भी बहुत है, जैसे आप देख रहे हैं। इसके साथ जो इसके बारे में जानकारी है वो इसके साथ जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें होंगे। ये इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी है, कीबोर्ड के बारे में, इसकी बैटरी वगैरह की ओपन कैसे करना है उसके बारे में इंफॉर्मेशन है इसकी। और ये एक डॉक्यूमेंट और होता है इसके बारे में, इसकी और बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है। ये दो डॉक्यूमेंट इसके साथ मिलेंगे आपको। और ये देखिए डिज़ाइन, लॉजिटेक ने बहुत ही अच्छा डिज़ाइन बनाया है। और ये कीबोर्ड ब्लूटूथ के साथ वर्क करता है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी है इसकी। और इसके साथ एक डोंगल भी मिलेगी आपको, जैसे रिसीवर होता है। बहुत सारे कीबोर्ड्स का रिसीवर खो जाए तो वो बेकार हो जाते हैं, मगर ये इसकी क्वालिटी ये है कि ब्लूटूथ के साथ काम करेगा, आपको रिसीवर लगाने की ज़रूरत नहीं। और एक साथ दो पे कनेक्ट होगा, ये दो डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं एक साथ। देखिए डिज़ाइन इसका बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है। और ये इसका पावर स्विच है, उसको पावर को ऑन ऑफ करने के लिए। इसकी बहुत अच्छी बात यह है कि ये एक साथ दो डिवाइस पे कनेक्ट होगा और आपको उसकी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी होनी चाहिए बस। चलिए दोस्तों, अब इसको करते हैं ऑन। इसमें से निकालते हैं ये पेपर निकालते ही ये देखिए इसकी लाइट ब्लिंक करने लगी है और ये अब ऑन हो गया है। अब ये किसी भी डिवाइस के साथ कनेक्ट हो सकता है जिसमें ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी है। और इसको अब ओपन करते हैं। ओपन करते ही देखिए इसमें दो बैटरीज और एक डोंगल है, जो किसी भी डेस्कटॉप के साथ जिसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं होती उसके साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और ये कीबोर्ड मैक और विंडो के साथ दोनों के साथ वर्क करता है। और स्पेशली ये मैक के लिए डिज़ाइन किया गया है। ये डोंगल तभी काम आएगी जब किसी कंप्यूटर में ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी नहीं है। देखिए इसके पीछे एक और बेनिफिट है जो हमें बहुत ही काम आता है, जैसे कि इसमें मोबाइल पर हम होल्ड कर सकते हैं और टैबलेट को भी इसमें होल्ड कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कीजिए।